दोस्तों हेलिक्स नेबुला एक ऐसा नेबुला है जिसे कॉर्ड ऑफ आई से भी जाना जाता है और दोस्तों साथ साथ ये धरती का एक नजदीकी प्लैनेटरी नेबुला है। दोस्तों ये नेबुला मौजूद है एक्वेरियस कॉन्स्टेलेशन में विद द डिस्टेंस ऑफ 660 लाइट ईयर्स अवे फ्रॉम द अर्थ। दोस्तों इस हेलिक्स नेबुला को ढूंढा था एक जर्मन एस्ट्रोनॉमर ने जिनका नाम था कार्ल लुडविग हॉर्डन, और दोस्त तब से लेकर आज तक हर कोई इसके ऊपर नजर टिकाए हुए हैं। दोस्तों ये नेबुला है ही इतना मिस्टीरियस, लेकिन दोस्तों इन सबसे अलग बनाता है इसका आवाज़, जो कि हाल ही में रिकॉर्ड किया गया था। और दोस्तों इसका आवाज़ इतना डरावना है कि आप सोच भी नहीं सकते।